हेलो गाइस, आज हम ब्लूटूथ सही करना सीखेंगे। ये टेक्नो का ब्लूटूथ है, टेक्नो फायर का। इसका एक स्पीकर सही आवाज़ दे रहा है, एक खराब हो चुका है। इसकी हम आपको आवाज़ सुना देते हैं कि हमने स्मार्ट से कनेक्ट कर दिया है। इसमें तो आ रही है, आप सुनना चाहो तो सुनो। और ये वाला स्पीकर खराब हो चुका है। यहाँ से पहले खोल लेते हैं। हमने पहले खोल रखा है, इसमें बाद में खुलने में दिक्कत देता है। खोल दिया है। आप किसी मुश्किल आसानी से खुल जाएगा। ये हमने खोल दिया है। मल्टीमीटर से इसको चेक कर लेते हैं। आपको मल्टीमीटर बजट में रखना है। आपको दिख रहा होगा। तो हम पहले इसको यहाँ से अनसोल्ड कर लेते हैं। ये हमने इससे अलग कर लिया है। ये अब हम इसको ये हमने ऐसे इंस्टॉल कर लिया है। अब हम इसको मल्टीमीटर से चेक करेंगे। ये हमको थोड़ा थोड़ा चला लेना है इसके साथ तारों को। ये हमारे पास कुछ पुरानी लिया है और इनमें से एक छाट कर इसमें लगा देंगे। हमने ये इसमें से एक निकाल ली है, हमारे पास फालतू डली थी। ये स्पीकर भी हमने इससे अलग कर लेना है, कर लिया। ये हमने खोल लेना है इसमें से। है खुल गया। अब हमको इसमें से निकाल लेना है। अब हम इसको इसमें जोड़ लेते हैं।
oh,